और हेलो भाई लोग, आज एक अद्भुत कंप्लेन आया। एक कस्टमर ने बोला भाई मेरा हॉल का एसी रूम में लगाना, रूम वाला हॉल में लगाना है। फ़रीद को मैं चढ़ा दिया खोलने के लिए। एसी में कोई प्रॉब्लम नहीं था। फ़रीद बोला मैं खोलता हूँ। मैं बोला ठीक है भाई तुम खोलो, मैं इधर ही नीचे हूँ। एसी में कोई प्रॉब्लम नहीं था। ये हॉल का एसी खोल रहा है फ़रीद, और ये रूम का एसी फ़रीद ने ही खोला है। फिर उसके बाद बोला तुम लगाओ, क्योंकि मैं लगाऊंगा तो लीकेज का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर मैं लगाने लगा। इसका फ्लैट नट अभी टाइट कर रहा हूँ। पता नहीं क्या कस्टमर के समझ में आया भाई। और उसके बाद फिर मैं इसको फिटिंग कर दिया, फ़रीद को ऊपर भेज दिया गैस रिलीज़ करने के लिए। अभी दोनों एसी मैं चालू कर दूंगा। सेम साइज़ का, सेम कंपनी का एसी है। अभी चालू हो गया है। ये रूम का एसी है, हॉल का ऑलरेडी ये चालू हो गया। हॉल का भी चालू कर रहा हूँ और कोई प्रॉब्लम नहीं था भाई।